सर्दियां आने वाली है, हल्की हल्की सर्दी शुरू हो चुकी है। ये आप एक पौधा देख रहे हैं, इसे बोलते हैं तुलसी का पौधा। ये रामा तुलसी है। रामा तुलसी की पहचान यही होती है, इसकी जो ये तना होता है, स्टेम होता है, ये थोड़ा सा पर्पल कलर का होता है। एक तुलसी होती है रामा तुलसी, वो ग्रीन कलर का होता है। तो आपको मैं बताऊंगा, ये श्यामा तुलसी है, इसका ही आप प्रयोग करें। जैसे ही अभी मौसम बदल रहा है तो इसमें काफ़ी सर्दी लग जाती है, जुकाम खांसी ये सब कुछ हो जाता है। तो आप क्या करें, आप चाय पीना तो बिल्कुल बंद कर दें। आप 1 कप पानी लें, उसमें 3-4 पत्ते ये जो है श्यामा तुलसी के डालें, और 1 चुटकी, यानी आपको दालचीनी का टुकड़ा लेना है। अगर इतना लेना है कि अगर उसको पीसे तो 1 चुटकी में आ जाए, तो 1 चुटकी उसमें दालचीनी मिला दीजिए, थोड़ी सी अदरक, बस ये लेना है। आप गुड़ भी मिला सकते हैं उसके अंदर मीठे के लिए। तो अगर आप इसका सेवन करेंगे तो आप पूरी सर्दी खांसी से जुकाम से बचे रहेंगे। बच्चों को आजकल ये काफ़ी देखने में मिलता है, जैसे मौसम चेंज होता है, क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम काफ़ी वीक हो चुका है बर्गर वगैरह खा खा कर। तो आप ये ज़रूर आजमाएं। तो सभी बच्चे, जो आपके बच्चे पढ़ने वाले हैं, तो उनको ज़रूर ये काढ़ा सुबह 1 कप ज़रूर दें, शाम को भी दे सकते हैं। तो इसे ज़रूर आजमाएं, काफ़ी फ़ायदा आपको मिलने वाला है। धन्यवाद।